जाऊं ना मैं तेरी गलियां कान्हा, छलिया कान्हा तू है छलिया कान्हा, जाऊं ना। कृष्णम वंदे जगत गुरुम। धृतराष्ट्र ने संजय से पूछा कि हे संजय, युद्ध में हमारी ही पराजय क्यों हुई? तो संजय ने कहा, जो अपने लक्ष्य के प्रति अंतिम समय तक सावधान नहीं होते, उन्हें पराजय का मुख देखना पड़ सकता है। जयद्रथ वृद्ध छत्र के पुत्र थे। पिता ने उन्हें आशीर्वाद दिया था कि युद्ध क्षेत्र में उन्हें कोई पराजित नहीं कर सकता। जो भी उनके सिर को काट कर धरती पर गिराएगा, उसके 100 टुकड़े हो जाएंगे। उनका विवाह कौरवों की एकमात्र बहन दुशाला से हुआ था। युद्ध क्षेत्र में लड़ते लड़ते अर्जुन जब रण क्षेत्र से दूर चले गए, तो द्रोणाचार्य ने चक्रव्यूह की स्थापना कर दी, जिसे भेदने के लिए अर्जुन पुत्र अभिमन्यु चक्रव्यूह में घुस गया और उसने कुशलतापूर्वक उसके 6 द्वार भेद दिए। 7वें द्वार पर सभी महारथियों ने मिलकर घनघोर युद्ध किया और पीछे से जयद्रथ ने ऐसा तीव्र वार किया कि वह उस वार को सहन नहीं कर सका और वीर गति को प्राप्त हो गया। अभिमन्यु की मृत्यु का समाचार सुनकर अर्जुन क्रोध से पागल हो गए और प्रतिज्ञा कर लिए कि सूर्यास्त से पहले मैं जयद्रथ का वध नहीं किया तो आत्मदाह कर लूंगा। दूसरे दिन भयंकर युद्ध हुआ। संध्या हो गई, पर जयद्रथ पूरी सेना के बीच में छिपा था और उसको मार पाना अर्जुन के लिए बिल्कुल असंभव था। तब श्री कृष्ण ने अपनी माया फैला दी और सूर्य को बादलों में छिपा लिया और संध्या का भ्रम उत्पन्न हो गया। संध्या हो गई है और अब अर्जुन को प्रतिज्ञावश आत्मदाह करना होगा, यह सोचकर जयद्रथ और दुर्योधन खुशी से उछल पड़े। अर्जुन को आत्मदाह करते देखने के लिए जयद्रथ कौरव सेना के आगे आकर अट्टहास करने लगा। उसी समय कृष्ण ने अपने चक्र सुदर्शन से बादलों को हटा दिया और कहा कि हे मित्र, देखो सूर्य अभी चमक रहा है और शत्रु तुम्हारे सामने खड़ा है, पर ध्यान रखना इसका सिर जमीन पर नहीं गिरना चाहिए। यहाँ से 100 योजन दूर इसके पिता युद्धक्षेत्र तपस्या कर रहे हैं, उनकी गोद में गिरना चाहिए। और अर्जुन ने उसका सिर काटकर वृद्धक्षेत्र की गोद में डाल दिया। वो घबरा कर उठे और सिर के धरती पर गिरते ही उनके 100 टुकड़े हो गए, उनकी भी मृत्यु हो गई। निश्चय ही सफलता उन्हीं को मिलती है जो अपने लक्ष्य को लेकर अंतिम समय तक गंभीर होते हैं। कृष्णम वंदे जगत गुरुम। आपका दिन मंगलमय हो। भाए ना मुझे तेरी छलिया कान्हा, छलिया कान्हा तू है छलिया कान्हा, जाऊं ना मैं तेरी गलियां